लेकिन कई बार आप नहीं रोक पाते। तो एक बार हम एक रेस्टोरेंट में बैठे थे, करती मैं कहा क्या हो गया, करी मैं खुल के चीख, फेफड़े फट जाएंगे तेरे। ये आंखों के डेले बाहर आ जाते हैं भाई चीख रोकने से। और वो इस पे भी एम्बैरेस हो गई है, सॉरी, ओह गॉड, ओह फादर, आई हैव सिन्ड।